लेकिन वही पिछले वीडियो में हमने देखा था कि हमने बोला था कि हाँ सामने आती आए थे आ सकते हैं भाई सामने बस ट्रेन के। क्या करे भाई, ये देखो हाथी यार, ये तो इनको हटाया अच्छे से जाए सामने से। हाँ भाई मैं बिल्कुल एनकाउंटर कर चुका हूँ बिल्कुल। जल्दी बताओ यार। तो बजा दिया मैंने, हट रहे हैं क्या सामने से? नहीं भाई ये सब तो भाई आज आप अगले पार्ट में देखना कि हमने किसी को भगा लिया, ठीक है? तो उसके लिए